guys, what's up and welcome back to my channel. প্রথমেই সবাইকে জানাই নববর্ষের আন্তরিক শুভেচ্ছা, অভিনন্দন ও অনেক অনেক ভালোবাসা। বড়রা আমার প্রণাম নেবেন, ছোটদেরকে অনেক অনেক আদর। সো শুভ নববর্ষ অ্যাজ ইন বেঙ্গলিজ নিউ ইয়ার। তো আজ হে বেঙ্গলিজ নিউ ইয়ার। আমি ফটফট থোড়া সা ইন্ট্রো দে দেতি হুঁ কি আজকাল ক্যা ক্যা হোনে ওয়ালা আর ক্যা ক্যা হোতা হ্যায়। তো লক্ষ্মী গণেশ কা পূজা হোতা হ্যায়, বিজনেস ইয়ার কা নিউ স্টার্ট হোতা হ্যায়। বহুত লোক আপনা নিউ কপিজ, নিউ বুকস, নিউ অ্যাকাউন্টস, সব কুছ নিউ ফ্রেশ স্টার্ট করতে হ্যায় আজকে দিন। আজকা দিন কো বহুত শুভ মানা জাতা হ্যায়। হামলোগ বেঙ্গলি মে উসকো হাল খাতা বোলতে হ্যায়। হাল খাতা কিয়া জাতা হ্যায় মতলব নিউ বিজনেস টার্মস এন্ড সব কুছ, অ্যাকাউন্টস, বুকস, এভরিথিং কা সব কুছ নিউ নিউ শুরু হোতা হ্যায়। তো মেকো তো ইয়ে ব্লগ বেঙ্গলি মে করনা চাহিয়ে থা, লেকিন ফির ভি আই থট কি নো মেনি পিপল ওয়ন্ট আন্ডারস্ট্যান্ড এন্ড আই ওয়ান্ট টু রিচ আউট টু পিপল। সো আই এম ট্রাইং টু মেক ইউ আন্ডারস্ট্যান্ড। জিতনা মেরেকো পতা হ্যায় আই এম নট ভেরি আপ টু ডেট উইথ অল দ্য ইন্ট্রিকেট ডিটেলস অফ ক্যা ক্যা হোতা হ্যায়। তো আজকে দিন হামলোগ বহুত কুছ করনে ওয়ালে। তো আই উইল টেক ইউ গাইজ টু দ্য এন্টায়ার ডে। আই হোপ ইউ গাইজ হ্যাভ ফান ওয়াচিং দিস ভিডিও এন্ড স্টে টিউনড। তো আবি হাম লোক আয়ে হুয়ে পূজা কে লিয়ে, পূজা করনে, আর মানে জ্যাদা জোর সে বাত নাই কর পাউঙ্গি কিউকি মানে মন্দির কে বাহার খড়ি হুঁ এন্ড আই এম নট অলাউড টু স্পিক সো লাউডলি। অফকোর্স ইউ ক্যান আন্ডারস্ট্যান্ড। তো জেসে কি মানে আপনাকে বতায়া কি আই এম নট ভেরি শিওর অবাউট দ্য ইন্ট্রিকেট ট্রেডিশনস এন্ড ডিটেলস আজকে দিন ক্যা ক্যা হোতা হ্যায় এভরিথিং। মানে খুদ ভি পতা করি হুঁ, মানে আপলোককে সাথ মানে আপলোককে লেকে চল রি হুঁ মেরে সাথ। ওয়ান অফ দ্য ট্রেডিশনস আই গট টু নো কি ঘর কি যে বেটি হতি হ্যায়, ঘর কি যে উনকো ঘর কি লক্ষ্মী মানা জাতা হ্যায়। তো আই এম দ্য ওনলি, সিন্স আই এম দ্য ওনলি গার্ল চাইল্ড, দ্যাট ডাজেন্ট ম্যাটার। দ্য গার্ল চাইল্ড অফ দ্য হাউস ঘর কি লক্ষ্মী কো গোল্ড পহনাযা জাতা হ্যায়, গোল্ড সে সাজাযা জাতা হ্যায়। তাকি জেসে মানে আপলোক অলরেডি বতায়া কি আজকে দিন লক্ষ্মী গণেশ কা পূজা কিয়া জাতা হ্যায় হামলোগ মে। তো ঘর কি লক্ষ্মী ঘর মেই রে, ইসিলিয়ে গোল্ড সে সাজাযা জাতা হ্যায়, গোল্ড পহনাযা জাতা হ্যায়। ইট সেজ কি উসসে ইট ব্রিংস হ্যাপিনেস, ইট ব্রিংস প্রসপেরিটি টু ফ্যামিলি। তো দ্যাট ইজ দ্য থিং। সি মানে মেরি মম্মি নে আজ জবরদস্তি ইয়ে সব পহনা দিয়া মেরে কো। আই জেনারেলি ডোন্ট লাইক ওয়েডিং জুয়েলারিজ এন্ড অল অফ দিস, সব সব হাত মে পুরা পহনা দিয়া মেরে কো। আই জেনারেলি আই পার্সনলি ডোন্ট প্রেফার ওয়েডিং জুয়েলারিজ উতনা। মম্মা জবরদস্তি ক্যা ইয়ার ফির সব ম্যাচ শুরু হোগা, ইয়ে ইলেকশনস কে টাইম ইয়ার, কহীঁ পে ভি যাও চেন নেই মিলতা ইয়ার। তো চলো মে আপলোককে সাথ আপলোককে লেকে চলতি পূজা কে টাইম। আগর ক্যামেরাজ অলাউ হোগা তো মে পক্কা রেকর্ড করনে কি কোশিশ করুঙ্গি, ইয়া ফির মিলতি হুঁ আপলোককো পূজা কে বাদ। তব তক কে লিয়ে স্টে টিউনড। जो पंडित जी कर रहे हैं इसको कहा जाता है हाल खाता। ये हमारे बिजनेस का हाल खाता हो रहा है, बिजनेस का न्यू कॉपी, न्यू बुक्स, न्यू अकाउंट्स, सब कुछ का न्यू न्यू ओपनिंग हो रहा है। यही मेन इवेंट होता है पोयला बोशाख या नववर्षों का। न्यू ईयर हम लोग का बेंगालीज में शुरू होता है भगवान लक्ष्मी गणेश जी का आशीर्वाद से। बिजनेस का न्यू बुक्स, कॉपीज सब ओपन हो रहा है। फाइनली इतना सुबह सुबह उठ के तैयार होके जो मंदिर का पूजा करना था, जो मंदिर में जाना था, वो तो फिलहाल हो गया हम लोग का। तो अभी घर में जो पूजा, जो ऑफिस में पापा का जो ऑफिस में पूजा होने वाला है, आई विल टेक यू गाइस थ्रू दैट ऑल्सो। अभी पापा का पूजा स्टार्ट होने वाला है, पापा का पूजा हो रहा है, तो चलिए वहाँ पर देखते हैं। और उसके बाद हम लोग थोड़ा पेट पूजा करेंगे कि सुबह से कुछ नहीं खाया है। हम लोग जाएंगे कहीं बाहर ब्रेकफास्ट खरीद के लाएंगे बाहर से ब्रेकफास्ट। तो चलो
का पूजा वगैरह हो गया। मैंने पापा को, मैं और भैया पापा को घर ड्रॉप कर दिया। अभी हम लोग आए हुए कचौड़ी खरीदने, बिकॉज वी आर, मेरे को नहीं पता आप लोग का आवाज़ आ रहा है कि नहीं आ रहा है, क्योंकि बाहर का शोर शराबा बहुत ज़्यादा है। तो हो गया यार, बहुत प्रॉब्लम होता है यार कोलकाता में ब्लॉग करना यार। अभी आए हैं ब्रेकफास्ट लेने, ऑब्वियसली बात है इतनी अच्छे दिन में और इतना स्पेशल ओकेजन में घर का खाना तो खाएंगे नहीं कोई, तो अभी आए हैं कचौड़ी वचौड़ी खरीदने। एंड चलो भाई ऑलरेडी खरीदने घुस गए, मैं बाहर वेट कर रही हूँ उसका, ब्लॉग कर रही हूँ और लोग मेरे को बहुत गंद तरीके से घूर रहे हैं। तो चलो अंदर घुस के देखते हैं भैया क्या कर रहे हैं, क्या ऑर्डर दे रहे हैं। मेरे को ना बहुत गुस्सा आया, मेरे को, मैं अंदर गई आप लोगों को दिखाना था मेरे को कितना सुंदर था अंदर, इतने सारे मिठाई थे, देयर वर सो मेनी टाइप्स ऑफ फ्लेवर्स एंड सो मेनी टाइप्स ऑफ संदेश, देयर वर सो मेनी थिंग्स इनसाइड द शॉप, आई वांटेड टू शो यू ऑल। पता नहीं कौन सा खाना खजाना, मैंने खाना खजाना तो है था अंदर, लेकिन पता नहीं कौन सा खजाना था, बोला वीडियो $9, अच्छा खासा प्रमोशन कर देता बिना पैसे का, अच्छा खासा रिव्यूज दे देता, मैं कुछ भी डाल देती, मैं कुछ भी नहीं चाहिए, भाड़ में जाओ मेरे को नहीं लेना। मुझे बहुत गुस्सा आया, मैं निकल गई। तो मैं अभी आ गई घर वापस, अभी आराम से ब्रेकफास्ट करना है। सुबह से कुछ नहीं खाई हुई, पेट खाली है मेरा, अभी 12:40 बज रहा है, समझ रहे हो 12:40 बज रहा है, मैंने कुछ नहीं खाया। चलो खा के हम, मैं पहले आपको दिखाती हूँ क्या खा रही हूँ। ये है सब कचौड़ी, ये कैसे खा रहे हो तुम कचौड़ी का कड़ी, सॉरी ईश, छी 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 ये है मेरा फेवरेट समोसा, ये है मेरा फेवरेट चाइनीज समोसा, और फिर ये यहाँ पे अंदर है जलेबी। खाके बाद में कुछ और रहेगा दिखाने को, तो मैं आप लोग को तब मिलूंगी, अभी चलो खाने दो आराम से, चलो बाय बाय बाय। ओके तो अभी हो गया है रात, मैंने पूरा दिन कुछ नहीं किया, अभी हम लोग जा रहे हैं डिनर खरीदने, डिनर करने नहीं डिनर खरीदने, क्योंकि ड्यू टू द इंक्रीज इन द कोविड केसेस, मम्मा ने बोला कि बाहर जाके बैठ के नहीं खाएंगे, तो इट्स बेटर वी बाय इट बाहर से, क्योंकि आज नववर्ष है तो ऑब्वियसली घर का खाना कोई खाएगा नहीं, ऑब्वियसली बात है, इट्स अ फेस्टिव मूड, तो वील हैव अ डिनर फ्रॉम बाहर ओनली। तो बाहर से डिलीवरी लेके आएंगे, घर में आके आराम से एसी चला के बात करते करते वील हैव अ गाला टाइम एट नाइट। तो फिलहाल अभी चलते हैं, ऑल्सो डिड यू ऑल से हाई टू माई न्यू पिम्पल, माई न्यू फ्रेंड, वो हमेशा आ जाता है, हमेशा ये मेरे छोटे छोटे दोस्त लोग जो है हमेशा आ जाते हैं, जब भी देखते कोई न्यू इवेंट आने वाला है कुछ ऐसा, यू नो, ऑल्सो कमेंट डाउन बिलो अगर आपके साथ भी ऐसा होता है तो। ऑल्सो अपडेट, यू विल वांट टू सी, मैं सुबह यही पहनी हुई थी लेकिन मैंने आप लोगों को पूरा दिखाया नहीं सुबह का, तो मैं सुबह भी यही पहनी थी लेकिन नीचे मेरा इतना सुंदर एक प्लाजो था, मेरा ये वाला बहुत सुंदर सा ये वाला प्लाजो मैं पहनी हुई थी, लेकिन आई एम सो गुड एट सिटिंग इन अ लेडी लाइक मैनर, आई एम सो गुड एट कैरिंग क्लोथ्स, यू विल वांट टू सी, वेट 1 2 3 टन टन, पूरा बीच में से मेरा पोस्ट ऑफिस खुल गया, कैन यू ऑल सी, लिटरली बीच में से ऐसे हुआ। तो फिलहाल आई एम वेयरिंग जीन्स नीचे, मैं दिखाती हूँ आप लोग को, अभी मैं नीचे ये पहनी हुई हूँ जीन्स, ये भी लेकिन अच्छा लग रहा है, आई नो आई कैन कैरी माई क्लोथ सो वेल, मैंने आप लोग को दिखा दिया ठीक है, जज मत करिएगा, करेंगे भी तो मैं कुछ नहीं कर सकती क्योंकि मैं ऐसी ही हूँ। अभी मेरे को मम्मी पापा बहुत देर से नहीं, मेरा नीचे वेट कर रहा है, मम्मी तब से फ़ोन किए जा रही है कि जल्दी आओ नीचे, जल्दी आओ, कब से वेट कर रहे तुम्हारा, चलो आप लोग को जल्दी मिलते हैं, स्टे ट्यून्ड। इंटरेस्टिंग स्टोरी दैट हैपेंड राइट नाउ, हम लोग जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था कि हम लोग टेक अवे के लिए आए थे, हम लोग डिनर घर ले जाने के वाले थे, इट्स ऑलरेडी 11:00 राइट नाउ, तो मेरे को नहीं पता आप लोगों को मेरा आवाज़ आ रहा है कि नहीं आ रहा है ठीक से, बिकॉज बहुत ज़्यादा हवा चल रहा है तो, और बहुत लोग अजीब तरीके से देख भी रहे आजू बाजू, तो मेरे को बहुत ऑकवर्ड लग रहा है, लेकिन कोई बात नहीं होता रहता है। तो हम लोग आए थे बिरयानी बाई किलो से,
हम लोग आए थे बिरयानी वाले किलो से खाना लेने, तो द मिनिमम क्वांटिटी दे हैव एंड द नेम ऑफ द रेस्टोरेंट कम्प्लीटली जस्टिफाइज द स्पेशलिटी ऑफ द रेस्टोरेंट. द लीस्ट क्वांटिटी दे हैड वॉज हाफ अ किलो. लाइक एनी थिंग यू टेक द लीस्ट क्वांटिटी इज हाफ अ किलो एंड इन मेनी ऑफ द डिशेज उन लोग के पास सिर्फ एक ही किलो था. मतलब द लीस्ट लाइक द मिनिमम क्वांटिटी ऑफ फूड दे सप्लाई इज 1 किलो एंड 1 किलो इज इजिली कुड बी टेकन बाई 4 पीपल. मेरा भाई बोल रहा था पापा मेरे को फिर नहीं लेना है, पापा मेरे को फिर नहीं लेना है. बोले ठीक है ले कितना लेना है. तो हम लोग का ना लाइक वी आर 6 पीपल ठीक है. तो 6 जन नहीं खाने वाले थे, 4 जन मैक्सिमम हम लोग खाने वाले थे फिर नहीं. तो ही टोल पापा कि मेरे को फिर नहीं लेना, ठीक है दो ले लो बाकी शेयर कर लेंगे. भैया बोलते ए रुको पहले उन लोग को पूछो कि उन लोग का क्वान्टिटी कितना है. बाहर से मतलब वेटर आता है बोलता है ठीक है हम लोग को ना सिर्फ ठीक है 2 दे देंगे. अच्छा एक होता है 500 ग्राम्स, एक होता है 250 ग्राम्स. द लीस्ट क्वान्टिटी ऑफ फिरनी थी सप्लाइज 500 ग्राम्स एंड 250 ग्राम्स. तो ऑब्वियसली बात है हम लोग सिर्फ एक ही फिरनी लिए उससे एवरीडे. मतलब दिस इज सो मच फन. हम लोग इतना हंसा. हम लोग के पहले जो पार्टी लेके गया ऑर्डर करके गया फूड, दे वर लिटरली सिटिंग इन फ्रंट ऑफ अस एंड दे वर लुकिंग एट अस एंड दे टोल्ड अस, दे आस्क्ड अस इन फैक्ट आप लोग को भी कंफ्यूजन हो रहा है क्या, दिक्कत हो रहा है क्या ऑर्डर करने वक्त. हम लोग बोले हाँ. बोले हम लोग को भी 20 मिनट लगा सिर्फ समझने की कि मेरे को बड़ा अजीब तरह से घूर रहे हैं, मेरे को ना बड़ा हंसी आ रहा है. अभी लिटरली रात के 11:30 बज रहा है, हम लोग अभी तक घर वापस नहीं गए, रास्ते में ऐसे बकचोदी कर रहे हैं. तो वट एवर इट इज, तो दिस वॉज द वेरी फनी स्टोरी दैट वी हैड. वी लिटरली गॉट शॉक्ड. और हम लोग का ऑर्डर करने के बाद बोलते हैं इट विल टेक 40 to 50 मिनट्स टाइम. हम लोग बोले हैं 1 घंटे रास्ते में क्या करें इतनी रात को. तो हम लोग अभी वेट कर रहे हैं, हम लोग को टाइम नहीं हुआ, हम लोग अभी तक गए नहीं लेने. अभी तक हम लोग का वो 40 to 50 मिनट्स का टाइम स्पेंड चल रहा है हम लोग का. एंड ही लिटरली गॉट सो शॉक्ड भाई. मतलब एक एक करके बोल रहे हैं हम लोग, उन लोग का ना बोला कि एक नॉनवेज प्लेटर है आप लोग ले लो. हम बोले कितना है क्या है उस नॉनवेज प्लेटर में. बोलता है 4 पीस चिकन है, 4 पीस मटन है, 2 पीस फिश है और क्या बोला 1-2 पीस और कुछ था. हम लोग बोले साला ये क्या है भाई. पापा बोलते हैं ए आप लोग का कुछ कम दम नहीं है क्या कि सभी इतने कम क्वांटिटी में सब कैसे खाएंगे. भैया जब फिर ने ऑर्डर किया पूरा पोपट वॉस का. बोले दो दे दीजिए. फिर बोलता ओ शिट 250 ग्राम, 1 से 4 खा लेंगे. अभी जब आएगा ना ऐसे निकलेगा ना हम लोग का ऑर्डर, हम लोग मैं पक्का आप लोग को प्रॉमिस करते हुए दिखाऊंगी कि कैसा आता है. आई शो यू गाइस द एंटायर थिंग. भैया तुमने कुछ नहीं बोला, तुम बस अपना गेस्ट अपीयरेंस दे रहे हो बेवजह किसी और के बाइक में बैठ के. फाइनली हम लोग का हो गया, हम लोग घर वापस आ चुके हैं, हम लोग खाना लेके आ चुके हैं. कितना सारा खाना दिया गया हम लोग को, आई शो यू गाइस सब कुछ. उससे पहले मैं बता देती हूँ, मैं पूरा दिन मम्मा को या पापा को अपने ब्लॉग पे नहीं ले ला पाई क्योंकि मम्मा वॉज बिजी कुकिंग. ऑब्वियसली आप लोग को पता है बंगाली ओकेजन, बंगाली फेस्टिवल, मतलब ही द फर्स्ट प्रायोरिटी इज फूड बंगालीज का. तो शी वॉज बिजी कुकिंग द एंटायर डे, शी कुक्ड सो मेनी थिंग्स, लेकिन मैं दिखा नहीं पाई आप लोग को क्योंकि थिंग्स सर्कमस्टेंसेज परमिट नहीं किया जो भी है. एंड ऑल्सो पापा वॉज बिजी, बहुत काम रहता है. तो इट्स लाइक वन ऑफ द मेन फेस्टिवल्स बंगालीज का. तो आज का दिन पूरा ऐसा था. तो मैं अभी आप लोग को दिखाऊंगी, फिलहाल मम्मा फाइनली है मेरे साथ. आई फाइनली गॉट टाइम टू शूट विथ हर. मम्मा को देखो कितना कितना सुंदर लग रही है यार, साड़ी पहन के कितना सुंदर लगती है, नजर ना लगे. और मैं पापा को भी दिखाने वाली नीचे. चलो अभी हम लोग खाएंगे, बहुत बहुत ज़्यादा रात हो चुका है. तो अभी चलो पहले खा लेते हैं हम लोग, आप लोग को दिखाएंगे कि सब खाना वाना दिखाते हैं, बाकी लोगों से भी मिलवाते हैं आज के दिन. तो चलो. तो यू ऑल वांटेड टू सी द फूड. अभी देखो ये है पूरा नॉनवेज प्लेटर. ये क्या है ये नहीं पता क्या है कुछ. भुनानी रायता. अच्छा दिस इज द नॉनवेज प्लेटर, दिस इज द रायता एंड सी 1 किलो बिरयानी फुल. दिस इज द 2 किलो बिरयानी. दिस इज निहारी गोश्त आई गेस, दम निहारी गोश्त. और ये क्या है इसमें, क्या है चिकन. दिस इज द चिकन आइटम आई गेस. ये है ये चिकन निहारी पॉम्पोर में. पॉम्पोर हाँ चिकन. चिकन का एक आइटम था देखिए ना. ये है हम लोग का पूरा न्यू ईयर्स फूड. ये बोल रहे इससे भी कम होगा, इससे भी हम लोग का सबका पेट नहीं भरेगा. हाँ ये खुद वेज है फिर बोल रहे की बाकी लोगों का कम पड़ जाएगा. चलो आप लोगों से मिलते खाने के बाद.
फाइनली डन विद द डिनर. बहुत बहुत अच्छा था खाना. लाइक आई पर्सनली लाइक्ड इट. द टेस्ट वाज अ बिट यूनिक, अ बिट डिफरेंट. आई डोंट नो सबको पसंद आएगा कि नहीं आएगा, बट आई पर्सनली लव्ड इट. आई वुड ऑफ कोर्स रिकमेंड इट. लेकिन खाना है तो बहुत बड़ा ग्रुप जाके खाना, या बहुत बड़ा ग्रुप हो तो ही ऑर्डर करना. हम लोग के साथ पागलपंती मत करना. इट वॉज अ न्यू एक्सपीरियंस फॉर अस. न्यू ईयर न्यू एक्सपीरियंसेस न्यू अस. तो दैट वॉज इट फॉर द वीडियो. आई वुड लव टू एंड माई व्लॉग राइट हियर. सो आई होप यू गाइज लव वॉचिंग इट. आई होप यू गाइज एंजॉयड वॉचिंग इट. इफ यू गाइज लव्ड इट, डू नॉट फॉरगेट टू गिव दिस वीडियो अ लाइक, शेयर इट विद योर फ्रेंड्स एंड फैमिली, एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली प्लीज डू सब्सक्राइब टू माई चैनल. And keep loving me, keep supporting me. Thank you. Much love.